इन गर्मियों के दिनों में हम परिंदों को पानी और ठंडी छांव के लिए बहुत स्ट्रगल करना पड़ता है और 2 बूंद पानी के लिए काफी भटकना पड़ता है। हम सबकी आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज हमारे लिए जहाँ भी हो सके, जहाँ भी पॉसिबल हो, जरूर पानी का अरेंजमेंट करें। हो सकता है हम बेजुबान परिंदों की दुआ से किसी की दुनिया ही बदल जाए। मेरा ये मैसेज अपने दोस्तों तक भी शेयर करें, जहाँ तक हो सके इस मैसेज को पहुंचाएं ताकि हर परिंदा पानी पीने के लिए आसानी से पानी पी सके।